वेलकम बैक टू चैनल। टुडे इज़ अ सैटरडे। सो सैटरडे का मतलब हमारे लिए होता है फन। वैसे तो हम संडे में करते हैं, बट जब मौका मिले कर लेना चाहिए, छोड़ना चाहिए। तो आज सैटरडे, इस टाइम हो रहा है 1 बज रहे हैं दोपहर के, और हम लोग जा रहे हैं बाहर इंजॉय करने एक लॉन्ग राइड पे। तो आज की राइड होने वाली है एकदम मस्त। तो चलिए मेरे साथ और आपको कराता हूँ खूब इंजॉय। फाइनली अभी हम लोग मसूरी से 10 किलोमीटर दूर है, और यहाँ का वेदर जो है एकदम गजब का हो रहा है। देखिए आप लोग, कितना मस्त एकदम मौसम वेदर है। हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। बारिश में नहीं जाऊँगा, बट इट्स गजब का वेदर। और अंधेरा काफ़ी हो गया है, लगभग 7:15 बज गया है, एज यू कैन सी। और अभी हम लोग मैगी खाने के लिए रुके हैं, क्योंकि दोपहर से ट्रैवल में थे। अब ये देखिए आप सीन। सो गाइज, इट्स 9 o'clock इन द नाइट, एंड अभी हम लोगों ने रूम में चेक इन कर लिया। लगभग हाफ एन आवर हो गया हमें रूम में चेक इन करे हुए। और काफ़ी बारिश थी आज मसूरी में, बहुत बारिश थी। लगभग हमें आने में बहुत टफ पड़ा, कुछ दिख नहीं था गाड़ी में चलाते हुए, बहुत प्रॉब्लम पड़ी। बट फिर भी काफ़ी इन्जॉय हुआ आते हुए। ट्रैफिक भी मिला हमें, रूम ढूंढने में थोड़ी दिक्कत भी हुई, बट मज़ा आ गया, बहुत अच्छा वाला। अभी हम लोग बाहर जा रहे हैं, थोड़ा सा जाएंगे, कुछ खाएँगे पिएंगे, और फिर वापस आके आपको मिलता हूँ मैं। जब तक आप लोग रूम टूर इन्जॉय किए, बाय। गाइस, तो इट्स 8 o'clock इन द मॉर्निंग, और हम लोग रात खूब इंजॉय किया हमने। बट बारिश हो रही थी, तो इस वजह से हम लोगों ने कैमरा नहीं लेके गए बाहर, क्योंकि हम खुद बहुत भीग गए थे। आने के बाद हमने चेंज किया, और चेंज करके मस्त हम पढ़ के सोए, क्योंकि नींद जो बहुत तेज़ आ रही थी। क्योंकि नींद भी ज़रूरी है, जब आप लगभग 5 to 7 आवर ड्राइव करते हो तो आपको नींद की बहुत ज़रूरत होती है। तो बस उसी के बाद आके हम सोए, और उसके बाद हम लोगों ने सुबह उठे, एकदम मस्त वाला वेदर मिला, एकदम अवेज हम जिसे प्लीजेंट वेदर बोलते हैं ना, प्लीजेंट वाला एकदम वैसे वेदर है। और टेम्परेचर लगभग 16-17 डिग्री है यहाँ पर। और अब हम फ्रेश होंगे, उसके बाद बाहर जाएंगे। वैसे तो ब्रेकफास्ट यहीं करेंगे पहले, उसके बाद बाहर जाएंगे मॉल रोड पे दोबारा, और फिर वहाँ और एक्सप्लोर करेंगे। और आपको, क्योंकि अब बारिश वैसे नहीं हो रही है। तो गाइस, अभी हम लोग हैं मसूरी मॉल रोड पर, और खूब फन हो रहा है यहाँ, खूब मज़ा आ रहा है। एकदम वेदर एकदम प्लीजेंट है। और मार्केट में तो आप कितना ही घूम लो, बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत कुछ अच्छा अच्छा मिलता है, काफ़ी कुछ मिलता है यहाँ। और ठंड भी काफ़ी नॉर्मल है, मतलब ज़्यादा नहीं लग रही है। बट अगर आप टी शर्ट में घूमोगे, सिंगल टी शर्ट में, तो आपको ठंड लगेगी, डेफिनेटली लगेगी। और ये शॉप्स हैं यहाँ बहुत बढ़िया बढ़िया। एक्चुअली ये वीडियो मैं मोबाइल से बना रहा हूँ, क्योंकि बारिश हो रही थी अभी, तो मैं कैमरा गाड़ी में डाल के और यहाँ आ गया था, क्योंकि यहाँ गाड़ी लाने का मतलब ट्रैफिक में बुरी तरह फंसना है। तो इसलिए मैं यहाँ गाड़ी भी नहीं लाया था। सो ये है इंजॉय द प्लीजेंट वेदर वाला, एकदम मज़ा आ रहा है। अगर आप आते हुए बारिश के टाइम पे भी आओ, ये ज़रूरी नहीं है तो बारिश इरेगुलर होती है, यहाँ थोड़ी देर बारिश होती है, उसके बाद
रुक जाती है, ज़्यादा देर के लिए नहीं होती है, आधा एक घंटे के लिए बारिश होती है फिर रुक जाती है। बस ऐसे ही सारा दिन होता रहता है। बुरे इंतज़ाम के साथ आओ, होटल पहले बुक करके आओ। अगर आप यहाँ बाद में आके होटल बुक करेंगे तो आपको महंगा पड़ेगा। मैंने ओयो रूम से होटल बुक करा था तो मुझे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी मिला था और सर्विसेज भी अच्छी है ओयो रूम से। अगर आप करते हो तो ब्रेकफास्ट फ्री मिलता है, तो ओयो रूम से ही बुक करना। सो गाइस इज़ 11 o'clock इन द मॉर्निंग। अभी हम लोग रूम से चेकआउट कर रहे हैं क्योंकि 11 बजे का टाइम था। ऑलरेडी लेट हो चुके हैं, 11:10 हो चुके हैं। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं क्योंकि बारिश रुक गई है। तो चलिए। गोइंग टू आउट साइड ऑफ द होटल। चेकआउट कर लिया है हमने और चले। अभी हम लोग जा रहे थे रिटर्न देहरादून के लिए और रास्ते में हमें दिखाई दी बहुत अच्छा सीन दिखाई दिया, तो हम लोग रुके हैं, नीचे उतर रहे थे। कितना सो गाइस फाइनली अभी देहरादून पहुंच चुके हैं। भूख लगी थी बहुत तेज, तो हम लोग आए हैं दून दरबार पर। बहुत ज़्यादा भीड़ भी नहीं है, अच्छी नहीं, बट काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट है दून दरबार। इसके बारे में बहुत सुना था, मैंने फर्स्ट टाइम आया हूँ मैं। तो अभी लगभग 3 बजने वाले हैं और फिर हम खाना खा के यहाँ से निकलेंगे घर के लिए। तो गाइस लंच कंप्लीट हो चुका है और मज़ा आ गया एकदम। दून दरबार खाना बहुत ही अच्छा लगा मुझे। अभी हम होटल पे निकले, बारिश हो रही है बहुत सारी, देखिए बारिश हो रही है। लंच कंप्लीट कर लिया हमने, बस अब गाड़ी तक जाना है। किस तरह से कैमरे को बचाते हुए, इसलिए मैंने कहीं जहाँ कैमरा नहीं निकाला क्योंकि बारिश की वजह से बहुत डर लग रहा था कैमरे के लिए। सो जर्नी शुरू है हमारी, घर जा रहे हैं रिटर्न। चलिए। सो गाइस फाइनली अभी घर आ चुके हैं। बहुत लंबी राइड हो गई थी ये और काफ़ी थक गए हैं, बट फिर भी काफ़ी अच्छी राइड रही। बहुत अच्छा वेदर था क्योंकि फुल इंजॉय हुआ, तो इसलिए पता ही नहीं चला इस राइड का और बहुत अच्छा लगा। अगर आप बारिश के मौसम में जाते हैं हिल स्टेशन वगैरह तो वहाँ थोड़ा ख़तरा रहता है, बट इतना नहीं रहता लैंडस्लाइड वगैरह का। मगर आपको जो सीन देखने में मिलेगा, नेचर का सीन, वो बिल्कुल बहुत ही सबसे अलग मिलेगा आपको। अगर आप मानसून में आते हैं, बारिश के मौसम में जाते हैं, आपको बाकी अदरवाइज आप और दिनों में जाएंगे तो आपको वो सीन नहीं मिलेगा देखने के लिए बिल्कुल भी। बाकी बस आज के व्लॉग में इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, अगर आपको व्लॉग थोड़ा सा भी अच्छा लगा या जो कुछ भी, तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको कोई सजेशन देना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।